गुड मॉर्निंग बच्चों। इंग्लिश में आज का टॉपिक है साउंड ऑफ ई। अच्छा, मैं आपसे एक क्वेश्चन करती हूँ। हाउ मैनी वॉवेल्स, वॉवेल्स कितने होते हैं? 5। कौन कौन से? ए, ई, आई, ओ, यू। इसमें हमने ए साउंड पढ़ लिया। अब हमारा आज का साउंड क्या है? साउंड ऑफ ई। देखिए, M-E-N, मैन, मैन मीन्स आदमी। T-E-N, टैन। D-E-N, डैन, डैन मीन्स क्या होता है? गुफा, जिसमें शेर टाइगर रहते हैं। H-E-N, हैन, हैन मीन्स मुर्गी। मुर्गी क्या देती है? E-double-G, एग। L-E-G, लेग, लेग मीन्स क्या होता है? टांग या पैर। P-E-T, पेट। और L J-E-T, जेट। क्या होता है? J-E-T, जेट। अब देखिए, P-E-N, पैन। E-A-R, ईयर, ईयर मीन्स क्या होता है? कान। W-E-L-L, क्या होगा? बताइए। बैल, बैल मीन्स कुआं। B-E-L-L, बैल, बैल मीन्स घंटी। R-E-D, रेड, रेड मीन्स लाल रंग। B-E-D, बेड, बेड मीन्स बिस्तर। W-E-B, वेब, वेब मीन्स जाला। आपने देखा होगा कि बकरी जाला बनाती है। N-E-T, नेट, नेट मीन्स जाल। दोबारा से देखिए, M-E-N, मैन, M-E-N, मैन, मैन मीन्स आदमी। M-A-N, मैन, मैन मीन्स एक आदमी होता है। M-E-N, मैन, मैन मीन्स कई आदमी होते हैं। ज़्यादा लोग आदमियों के लिए हम कहेंगे M-E-N, मैन, और एक के लिए कहेंगे M-A-N, मैन। T-E-N, टैन, T-E-N, टैन। D-E-N, डैन। H-E-N, हैन। E-double-G, एग। L-E-G, लेग। P-E-T, पेट। J-E-T, जेट। P-E-N, पैन। E-A-R, ईयर। W-E-L-L, वॉल। B-E-L-L, बैल। R-E-D, रेड। B-E-D, बेड। W-E-B, वेब, और N-E-T, नेट। ये हैं आपके साउंड ऑफ ई। आपको इसको 2 टाइम्स रीड करना है और 1 टाइम्स अपनी नोटबुक में लिखना है। ओके, बाय बच्चों।